बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सेहत है ज़िंदगी चैनल में खुश आमदीद। आज मैं आपके लिए एक ऐसी टिप्स लेके आया हूँ जो कि आजकल ख़ास तौर पर सर्दियों में बहुत ही अहम है, क्योंकि सर्दियों में ज़्यादातर लोगों को खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और इस तरह की बीमारियाँ जो है वो हो जाती हैं। तो आप बजाय के मेडिसिन खाने के आप ये देसी नुस्खा इस्तेमाल करें। चाहे आपकी खांसी कितनी भी पुरानी से पुरानी है, या फिर आपको जो नज़ला ज़ुकाम कोई भी है ऐसा मसला, तो इंशाल्लाह आपका ये मसला हल हो जाएगा। तो उसके लिए नाज़रीन आपको जो मैं चीज़ें बताने लगा हूँ सिर्फ 2 चीज़ें हैं, ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं, घरेलू चीज़ें हैं। आम तौर पर घरों में ये चीज़ें मौजूद होती हैं, अगर ना भी हो तो आप बाज़ार से ला सकते हैं। तो नाज़रीन ये नोट कर लें। इसके लिए आपको चाहिए होगा, एक मुनक्का चाहिए होगा आपको, जो कि अंगूर का अंगूर से बनता है। अंगूर की एक किस्म है, उसमें बीज होते हैं, उस अंगूर से मुनक्का बनाया जाता है, पंसारियों से मिल जाता है। मुनक्के के आपको 6 दाने आपको चाहिए होंगे। 6 दाने आपने मुनक्के के ले लेने हैं। उसके बाद आपने काली मिर्च ले लेनी है 12 दाने काली मिर्च के ले लेने हैं और 6 दाने मुनक्के के। अब आपने करना यह है कि मुनक्के के अंदर से आपने बीज निकाल लेने हैं। और बीज निकालने के बाद आपने उसमें काली मिर्च के 2-2 दाने, 6 दाने मुनक्के के जो हैं उनमें काली मिर्च के 2-2 दाने, 12 दाने काली मिर्च के होंगे, उसको आपने 2-2 दाने सब में भर देने हैं। मुनक्के में से आपने उसमें से बीज निकाल के बीजों की जगह पे आपने काली मिर्च के दाने जो है वो अपने भर देने हैं, 2-2 दाने सब में से। उसके बाद आपने क्या करना है कि इन सबको 6 दानों को आपने तवे पे, जो रोटियां पकाने वाला जो तवा होता है उस पे आपने गर्म कर लेना है। हल्के हल्के से आप भून लें, उसे गर्म कर लें। तो उसके बाद आपने क्या करना है, गरम गरम ही आपने भूनने के फ़ौरन बाद आपने इन 6 के 6 दानों को आपने खा लेना है। उसके बाद आपने 1 घंटे तक पानी यूज़ बिल्कुल नहीं करना, और इंशाल्लाह आपका जो मसला है खांसी वगैरह, नज़ला ज़ुकाम है, ये हल हो जाएगा। सिर्फ ये छोटा सा एक मेरा नुस्खा है ये इस्तेमाल करने से। और ये आपने कब तक नुस्खा इस्तेमाल करना है, ये आपने 1 हफ़्ता तक, वो ओनली 1 वीक आपने ये नुस्खा इस्तेमाल करना है। इंशाल्लाह आपको 1 हफ़्ते के इस्तेमाल से आपको जो खांसी, नज़ला ज़ुकाम, ऐसा कोई भी मसला है वो हल हो जाएगा। तो ये थी मेरी आज की एक छोटी सी टिप्स जो मैं आपसे शेयर करना चाह रहा था। तो नाज़रीन, अगर आपको मेरी टिप्स अच्छी लगे और मेरी टिप्स फ़ायदा दे आपको, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।